આ ફકરાના આધારે નીચે જે પ્રશ્ન આપેલા છે તેમના જવાબો આપણે આ ફકરામાંથી શોધીને લખવાના છે પેલો પ્રશ્ન પોંગલકા પર્વ કા મનાયા જાતા હે તો જવાબમાં આવશે દક્ષિણ ભારત જે તમે જોઈ શકો છો કે દક્ષિણ ભારતને મનાયે જાને વાલે કૃષિ પર્વો મે પોંગલ કા વિશેષ મહત્વ હે ત્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન પોંગલ પર્વ કે લીએ કોનસા વિધાન ગલત છે ઇસ દિન ચંદ્ર કી અર્ચના કી જાતી હે આ ખોટું છે ત્રીજો પ્રશ્ન પરિચ્છેદ કા ઉચિત શીર્ષક પોંગલ કા મહત્વ ચોથો પ્રશ્ન સમાર્થી શબ્દ ગલત તો ખોટી છે દેવતા દાનવ પાંચમો પ્રશ્ન ઉત્તર તો તેનો વિરોધી શબ્દ દક્ષિણ તો અવસર તો તેનો વિરોધી શબ્દ આફત પ્રશ્ન નંબર બે તેનો અવિભાગ सही विकल्प के सामने बॉक्स में सही का निशान कीजिए पहलू छह सहवर्तन पहचानिए भातृत्व बीजू किसने बुलाया था इस निगोड़ी ईद को यह वाक्य कौन कहता है अमीना त्रिजो चारे की सामग्री जो पानी में सान पशुओं को खिलाई जाती है सानी चौथा प्रश्न सुर लोक सिधारना मुहावरे का सही अर्थ पहचानी मर जाना पांचवा प्रश्न

पहले जाऊंगा हमित दादी से कहता है त्यार पी बीज वाक्य सम्मी हामिद से कहता है तीज वाक्य मोहसिन ने हामिद से कहा चौथ वाक्य महमूद हामिद से कहता है पांचव वाक्य हामिद अमीना से कहता है त्यार प्रश्न नंबर तरह अविभाग प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए पहला प्रश्न गाँव में सभी लोग क्यों खुश थे जवाब रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद आज ईद आई है इसलिए गाँव में सभी लोग खुश थे बीजो प्रश्न हामिद लोहे की दुकान पर क्यों रुक गया जवाब लोहे की दुकान पर कई चिमटे रखे हुए थे जिन्हें देखकर हामिद को अपने दादी के पास चिमटा न होने का ख्याल आया चिमटा खरीदने के विचार से हामिद लोहे की दुकान पर रुक गया तीजो प्रश्न रोजे के दिन मुसलमान क्या करते हैं सूर्योदय से सूर्यास्त तक कुछ भी न खाने पीने को अर्थात उपवास को रोजा कहते हैं रोजा मुसलमानों का एक मजहबी फर्ज है चौथो प्रश्न दुकानों में कौन कौन से खिलौने मिल रहे थे दुकान में सिपाही गुजरिया राजा वकील भिस्ती धोबिन आदि मिट्टी के खिलौने मिल रहे थे प्रश्न नंबर त्रन नो विभाग प्रश्नों के उत्तर लिखे प्रश्न गांव में हलचल क्यों मची थी रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद आज ईद आई है ईद जाने की तैयारी हो रही है इसीलिए गांव में हलचल मची थी बीजो प्रश्न ईद के दिन बच्चे क्यों खुश थे बच्चों की जेब में कुबेर का धन भरा हुआ था और यह धन से बच्चे खिलौना मिठाइया और गेंद खरीदना चाहते थे इसलिए बच्चे खुश थे त्रीजों प्रश्न हामिद ने चिमटा ही क्यों खरीदा जवाब हामिद को लोहे की दुकान पर चिमटा देखकर ख्याल आया कि दादी के पास चिमटा नहीं है तवे तो से रोटियां उतारते समय उसकी उंगलियां जल जाती है चिमटा ले जाने पर वे जरूर प्रसन्न होगी चिमटा होने पर उसकी उंगलियां नहीं जलेंगी और घर में एक काम की चीज भी हो जाएगी खिलौने और मिठाइया खरीदने में तो पैसे की बर्बादी ही है ऐसा सोचकर हामिद ने और कोई चीज खरीदकर ही खरीदा चौथा प्रश्न अमीना की आंखों में आंसू क्यों आ गए हामिद ईदगाह से चिमटा लाया यह देखकर अमीना की आंखों में आंसू आ गए पांचवा प्रश्न नूरे के વકીલ કાંત કેસે પ્રિય તહેવાર તેના વિશે તમારે હિન્દીમાં નિબંધ લખવાનો છે તો ચાલો જોઈએ ભારત ત્યોહારો કે નગરી હૈ ભારત વિવિધ ધર્મ કે विविध पक्ष के लोग एक साथ मिलकर रहते हैं सभी के अलग अलग त्योहार हैं। होली दिवाली रक्षाबंधन हिंदुओं के महापर्व माने जाते हैं सभी त्योहारों का अलग अलग महत्व है भारत एक पावन नगरी है जहां हर धर्म के लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं और त्योहार मनाते हैं। वैसे तो भारत में हर त्योहार मनोरंजन तथा नैतिक शिक्षा प्राप्त करने वाले होते हैं परंतु इन सभी में से मुझे दिवाली यह त्योहार बहुत पसंद बहुत प्रिय है दिवाली का त्योहार कई दिनों के उत्सवों का एक सामूहिक नाम है जिसकी शुरुआत धनतेरस से हो जाती है इस दिन गहने कीमती वस्तुएं खरीदने की परंपरा है इसका अगला दिन नरक चतुर्दशी का होता है इसे छोटी दिवाली भी कहते हैं इस दिन दीपक जलाने की परंपरा होता है कार्तिक अमावस्या का दिन दिवाली उत्सव का मुख्य दिन होता है इस रात्रि को मुहूर्त में पूजन के साथ माँ लक्ष्मी को प्रसन्न किया जाता है दिए जलाने जलाए जाते हैं तथा मिठाइयाँ खाई जाती है अगला दिन गोवर्धन पूजा का होता है इस अवसर पर गायों का पूजन किया जाता है इस पर्व का आखिरी दिन भाई बहन का त्यौहार भाई दूज होता है दिवाली मनाने की मूल कथा का संबंध भगवान श्री राम से जुड़ा है श्री राम जी जब राक्षस रावण का वध करके अयोध्या आए तो उनका स्वागत उत्सव की तरह दीपक जलाकर किया गया दिवाली में घर दफ्तर दुकान आदि की साफ सफाई रंग रोगन व सजावट होती है रोशनी का त्योहार दिवाली जन जन के दिलों को उल्लास से भर देता है सभी लोग नई व रंग बिरंगी वेशभूषा में नजर आते हैं। रंगोलियों से आंगन सजे होते हैं दूर दूर के रिश्तेदार एक दूसरे को मिलने घर आते हैं। एक दूसरे को तोहफे और मिठाइयाँ दी जाती है फूलझड़ी पटाखे फोड़े जाते हैं घर घर से मिठाइयों और पकवानों की सुगंध आती है दिवाली का त्योहार सभी के जीवन को खुशी प्रदान करता है प्रकाशोत्सव लोगों के जीवन में आए अंधकार को मिटाकर उसे प्रकाशित कर देता है अज्ञान रूपी अंधकार मिटाकर ज्ञान रूपी प्रकाश जीवन में आता है लोग छोटे बड़े अमीर गरीब का भेद भूल कर आपस में मिलजुल कर यह त्योहार मनाते हैं। इसी कारण दिवाली मेरा प्रिय त्योहार है त्यारछी प्रश्न नंबर पांच अपूर्ण कहानी को पूर्ण कीजिए और योग्य शीर्षक दीजिए तो चलो अभी जे वार्ता पे ली छे ते આપણે પૂર્ણ કરીએ અને તેને યોગ્ય શીર્ષક આપવાનું છે. પહેલા તો ઉન લોકો ને મુજે रस्सी સે બાંધ લિયા મુજે બહુત પ્યાસ ઓર ભૂખ લાગી થી લેકિન વાહ લોગ ન મેરી ભાષા સમજ રહેથે ન મે ઉનકી ભાષા સમજ રહા થા. ફિર મે ઈશારો સે ઉસે સમજાવને મે કામયબ રહા. ફિર ઉનહોને મેરે ખાને પીને કા ઇંતజాમ કિયા. ફિર મુજે અચ્છા મહેસૂસ હુઆ. मैं उन्हें कोई हानि नहीं पहुंचाऊंगा यह आश्वासन देने के बाद उन्होंने मेरी रस्सी खोल दी एक दो दिन में वहां पर रहा फिर उन्होंने मेरे घर जाने का इंतजाम कर दिया और दो दिन के बाद मैं अपने घर पहुंच गया त्यार प्रश्न नंबर अविभाग नीचे दिए गए शब्दों का समानार्थी शब्द कोष्टक में से ढूंढ लिखिए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए तो चलो जो ये, कोस तो तेनो समानार्थी शब्द खजाना वाक्य राजा के महल में ढेर सारा खजाना था पृथक तो शब्द अलग वाक्यों अलग का परिचय करना चाहिए लड़ी तो अर्थ से माला वाक्य मीरा के गले में माला थी निगोड़ी तो तेनो अर्थ अनाथ वाक्य अनाथ बच्चों ने दो दिन से कुछ नहीं खाया सरल तो तेनो अर्थ आसान वाक्य मुश्किल काम को मेहनत से आसान किया जाता है प्रश्न नंबर छह नौ बिभाग निम्नलिखित शब्दों का विलोम शब्द देकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए तो तेनो विरोधी शब्द संध्या वाक्य मैं संध्या के समय मंदिर जाता हूँ शीतल तो तेनो विरोधी शब्द उष्ण वाक्य गर्मी में दोपहर के समय उष्णता बढ़ जाती है संभव तो तेनो विरोधी शब्द असंभव वाक्य कोई कार्य असंभव नहीं होता है स्नेह तो तेनो विरोधी शब्द वाक्य कभी किसी के प्रति हमें नहीं होनी चाहिए समझ तो तेनो विरोधी शब्द ना, ना समझ था प्रश्न छ क विभाग मुहावरों का अर्थ लिखकर इकाई में जहाँ इन मुहावरों का प्रयोग हुआ है उन वाक्यों का सुलेखन कीजिए तो चलो जो दिल कचोटना तो तेनो अर्थ से दिल में दुख होना वाक्य बेटे की बुरी हालत देखकर माँ का दिल कचोट रहा है बेड़ा पार लगाना तेनो अर्थ से संकट से बचाना वाक्य भगवान ही गरीबों का बेड़ा पार लगाता है गले मिलना तेनो अर्थ प्रेम से भेटना वाक्य नए वर्ष के पहले दिन सगे संबंधी एक दूसरे के गले मिलते हैं। चौथुचे दिल बैठ जाना तो तेनो अर्थ हताश या निराश होना वाक्य સાડીમત સુનુકા ન હો ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર સાત એ તો ચાલો જોઈએ પેલો પ્રશ્ન કિસને બુલાયા નોડી ઈદ કો हामिद के पाव में जूते नहीं थे फिर एक पुरानी टोपी है सिर पर एक पुरानी टोपी है जिसका गोटा काला पड़ गया था अपागिन अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही थी इसका दिन था और उसके घर में दाना नहीं था इस अंधकार और निराशा में वह डूबी जा रही थी इसीलिए वह मन ही मन सोचती थी कि, कि किसने बुलाया था इस निगोड़ी ईद को त्यार पीजू मानव भातृत्व का एक सूत्र समस्त आत्माओं को एक कड़ी में पिरोए हुए है। में रोजेदारों की पंक्तिया एक के पीछे एक न जाने कहां तक चली गई है? यहां कोई धन और पद नहीं देखता इन ग्रामीणों ने भी वजू किया और पिछली पंक्ति में खड़े हो गए हजारों सिर एक साथ सिद्ध में झुक जाते हैं फिर सब एक साथ खड़े हो जाते हैं એક સૂત્રો આને કી આપ્યો છે આ પ્રમાણે જવાબ લખવાનું ચોથું જેબો મેનો જવાબ પણ અહીં આપેલો છે જે તમારે આ પ્રમાણે લખવાનો રહેશે વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીંયા આપણે ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં સ્વાધ્યન પોથેમાં પાઠ બીજો તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ પાઠ ત્રીજાનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ ત્રીજાની અંદર ત્યાં સુધી આવજો વિડીયો જોવા બદલ આપ સૌનો ખૂબ ખૂબ આભાર